Sir, allow me to share my screen and start the lecture. Okay, sir, you can share your screen. Okay. Sir, as you have requested, I'll try my best to speak both in English and Hindi. बीच बीच में मैं अगर कभी इंग्लिश में आ जाओ तो आप मुझे रोक देना, फिर मैं दोबारा शुरू कर दूंगी. कई बार फ्लो में हो जाता है ऐसा. हाँ, बिल्कुल सर, बिल्कुल सर. हाँ सर, क्लास में भी ऐसे ही चलता है, बीच में हिंदी बीच में इंग्लिश, तो ऐसा कोई इशू नहीं है. ठीक है सर. हाँ जी. सो आई विल स्टार्ट डायरेक्टली विद माय लेक्चर. यू नो, आई वोंट से इट्स अ लेक्चर, एक्चुअली आई एम नॉट डिलीवरिंग अ लेक्चर. हियर आई एम जस्ट शेयरिंग माय एक्सपीरियंस ऑफ यूजिंग वर्चुअल एप्स इन माय क्लासरूम, एंड आई वांट दैट ऑल ऑफ यू हु आर स्टडिंग इन अंडर ग्रेजुएट क्लासेस शुड यूज दिस वर्चुअल एप्स. We are actually in the physical classrooms. So here I will say one thing. मैं आपसे request यही है कि I am not endorsing virtual lab, but I will definitely say that at this moment of pandemic, this can be a useful tool for us. So you know, my presentation will be, I will basically start with the introduction of virtual labs. Then I'll just discuss what are its objectives and features, and how is it different from the traditional lab. Then if you want to use these virtual labs, what are the requirements? So as a student, what do you need actually at your end to do your or perform the experiments in virtual scenario? And lastly, I would like to share with you my students' view on virtual labs. So I am using this virtual lab with my students before the pandemic. Actually, I have just used it as a research thing. I wanted to do some research how much these virtual labs are effective. So I didn't know that pandemic is going to happen and we have to use these virtual labs actually in our classrooms. And then I will conclude, and then I will just take a hands-on session with you. I will give you the live demonstration, how will you go in a virtual classrooms and you perform the experiments, and then I will take few examples to do the experiments. Rest you will explore and do yourself. So you know, I will start with the quotation. Quotation says that without laboratories, men of science are soldiers without arms. And I think, I hope everybody will agree with me, like we cannot think about science without experiments. So it's a need. And research, I know research has also proved that the students' learning outcomes increase when you have lab courses. And this is, lab courses only make our science alive. If we don't have labs, I think there won't be any interest in the science subjects. So science labs are actually one of the science courses, and therefore we all need effective experimentation. So whether it can be a real lab or it can be a virtual lab. So, but you know, due to COVID-19 pandemic, more than 213 countries have shut down their schools and colleges. Hamara bhi college aur school band hai. So in this lockdown period, it has become a big challenge for us to conduct laboratory classes. On the other hand, we need, as a teacher, we want that our students should learn the necessary skills and they should appreciate the subject matter, so that when they go out of the college, they should have necessary skills with them. Now therefore, both teachers and students, they have to explore new strategies. And now, since nowadays information and communication technology has invaded us from all the direction, so therefore there is a drastic rise in e-learning. And you know that I hope your teachers are giving you, they are teaching you on e-platforms, digital platforms. So this can be one of the digital platform only. And you must have heard of MOOC, Massive Open Online Course. So the virtual lab I am going to discuss is, it comes under MOOC only, you know. Anyone can join it anywhere, because all the MOOCs, they depend upon three A's. Anyone can perform the experiment. Second thing is, from anywhere you can perform the experiment. And third important thing is, anytime you can perform the experiment. So these three A's have actually enabled us educators like us to create virtual labs. So if you Google, you will find lots of theoretical courses on MOOC. Coursera, edX, Khan Academy are there, but you won't find much for your laboratory work. So that's why there is a need to work on a virtual lab. So what is actually this virtual lab? You have heard of this virtual lab so many times. Virtual
एक्चुअली देर इज अ यूजर फ्रेंडली ग्राफिकल फ्रंट एंड, देर विल बी अ यूजर फ्रेंडली एंड देर विल बी अ सिमुलेशन इंजन रनिंग ऑन द सर्वर एंड वी डोंट नीड एनी अदर इंफ्रास्ट्रक्चर. सो यू विल परफॉर्म द एक्सपेरिमेंट रिमोटली एंड यू विल गेट द रिजल्ट, बट यू नीड इंटरनेट. सो इट वर्क्स थ्रू इंटरनेट ओनली. I will be discussing these virtual labs, the simulation based virtual labs. So there are actually two types of virtual labs. One is simulation based virtual labs. Simulation based virtual labs means that such type of labs, the experiments are modeled using mathematical equations, and these simulations are carried out remotely at a high end server, and the results are communicated to the students over the internet. So you perform the experiment on high-end server and you get the results. The only advantage of this virtual lab is that it is scalable. Scalable hai ki large number of students can do the experiment simultaneously. So I mean my whole class can perform the experiment simultaneously, though we just have to have a internet. The second type of virtual lab is remote lab. Remote lab is you trigger the experiment remotely, and but you perform actual experiment actually in this case. But the only drawback is this is not scalable. Scalable means large number of students cannot perform the experiment simultaneously, and therefore you have to book your slots. So I will. There are certain experiments which work on on remote environment, and there are which work on simulated environment. So my talk will be basically on a simulated environment because I am using simulated environment in the classroom so that my all students can use them. Okay, so these are the types of virtual labs. I will come to these labs by one. But what are the objectives of virtual lab? Why I am talking about these virtual labs, and why, as your sir has mentioned, that MHRD has developed these virtual labs. Then MHRD has developed these virtual labs by certain objectives in the mind. The first important objective is to enthuse students to conduct experiments. So that you, by arousing their curiosity, means students should be curious what is going to happen. And the second thing is it caters to the need of even the school going children, undergraduate students, postgraduate or research scholars. Then it provides us the remote access to all the disciplines of science and engineering. And very important thing, which I think the main important objective of virtual lab is, the students can learn at their own pace. It means that if you have performed the experiment once and you haven't understood it properly, you can experiment again till the things are clear to you. So this is very important objective of a virtual lab. You can repeat it. And the thing is, there is no time limitation. आप इसको 100 बार करें, आप इसको कहीं भी करें, अगर आपका दिल कर रहा है आप सुबह करें, रात को, यू कैन डू इट ऑन योर मोबाइल्स आल्सो. सो दैट इज इम्पोर्टेंट, दैट यू डोंट हैव टू, देयर इज नो नीड टू कम टू योर क्लासरूम, और आप वहीं आके करेंगे. आपका जब दिल करता है, आप बस में बैठे हैं, आप ट्रैवल कर रहे हैं, आप ट्रैवल करते हुए भी अपना एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करके देख सकते हैं क्या करना है. और दूसरा एक और इम्पोर्टेंट ऑब्जेक्टिव इसका ये है कि ये कंप्लीट लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम देता है हमको. इसमें क्या है कि जब मैं वर्चुअल लैब की बात करूंगी जो MHRD ने डेवलप करी है, उन्होंने कंप्लीट मैनेजमेंट सिस्टम दिया हुआ है, LMS जिसको बोलते हैं. क्या है, हर एक्सपेरिमेंट का उन्होंने थ्योरी दे रखी है, हर एक्सपेरिमेंट का देर इज अ प्रोसीजर, देन देर इज अ सिमुलेटर, आप सिमुलेटर पे जाके काम करिए, उसके बाद क्विज ऑल्सो जिसको सेल्फ असेसमेंट बोलते हैं, तो आप उसको सेल्फ असेस करें कि आपको कितना कंसेप्ट समझ में आया. तो मैं तो बोलूंगी ये जो वर्चुअल लैब्स है ना, ये सिर्फ हमारे लिए एक्सपेरिमेंट करने के लिए नहीं है कि चलो जी एक्सपेरिमेंट कर लिया और काम खत्म हो गया. नहीं, ये हमारे को अगर अपना कॉन्सेप्ट क्लियर करने हैं, किसी भी कॉन्सेप्ट को क्लियर करना है, आप एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करो, आप देखो आप किस कॉन्सेप्ट में फंसते हो, आप उसको कर करके देखो, अच्छा ये वेरिएबल चेंज करूं तो ये होता है, ये वेरिएबल चेंज करूं तो ये होता है. सो यू कैन लर्न एट योर ओन पेस, ओन स्पीड, बिकॉज यू नो इन अ क्लास वी नो दैट ऑल स्टूडेंट्स दे डोंट लर्न एट द सेम टाइम, और सेम टाइम में नहीं लर्न करते हैं वो, ना ही वो उनको सेम तरीके से लर्न करना होता है. सो इसलिए अपनी तरीके से आप इसको लर्न भी कर सकते हैं, और अपनी तरीके से आप इसको
लर्न करके कंसेप्चुअल इंक्रीज भी कर सकते हैं. सो देर आर एडिशनल वेब रिसोर्सेज, देर आर वीडियो लेक्चर्स. सो आई विल बी टॉकिंग अबाउट ऑल दिस व्हेन आई विल टेक द लाइव डेमोंस्ट्रेशन एंड देर आर डेमोंस्ट्रेशंस एंड सेल्फ इवैल्यूएशन. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. द एलएमएस पार्ट ऑफ दिस वर्चुअल लैब इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एंड वेरी यूजफुल फॉर अस. वन ऑफ अनदर ऑब्जेक्टिव एमएचआरडी मस्ट हैव थॉट इज दैट द कॉस्टली इक्विपमेंट एंड रिसोर्सेज जो सब इंस्टीट्यूट्स के पास नहीं होते हैं. अब हमें पता है कुछ इंस्टीट्यूट्स के पास पैसे नहीं है तो हम अपने जो ये रिसोर्सेज हैं वो यूज कर सकते हैं और हम शेयर कर सकते हैं वर्चुअल लैब से. सो हर कॉलेज में सपोज कुछ इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, कुछ नहीं भी होते हैं. लाइक हमारे कॉलेज में भी कई इंस्ट्रूमेंट नहीं थे, तो इंस्टेड ऑफ कि हम ये बोले कि हमें नहीं है, हमने एक्सपेरिमेंट करके देखा ही नहीं, इट्स बेटर टू डू इट अनदर वे. तो हम उनको बोलते हैं कि ठीक है ये एक्सपेरिमेंट हमारी लैब में नहीं है इस वक्त, तो आप वर्चुअल लैब पे जाके देखो कि होता क्या है, कैसे काम करता है ये. There are drawbacks of virtual labs in this term because my students have responded back in that कि हमको अच्छा लगा काम करना. I'll show you what they have told me after performing experiments. They have done experiments in virtual lab and I deliberately asked them to do it in a traditional lab also. तो उन्होंने किया and I said then now tell me what is the difference. How did you feel कि दोनों में करके आपको किस में अच्छा लगा? So I'll share with you their result also. ट्रेडिशनल लैब में क्या होता है कि आपको ना लैब में हमारे पास स्टूडेंट्स इतने होते हैं, वी डिवाइड यू इनटू ग्रुप्स. आपको आधा एक घंटा दो घंटा दिन में आना पड़ता है, वीक में आपको दो टर्न दी जाती है ज्यादा से ज्यादा. ठीक है, तो दो टर्न के बाद कोई कंटिन्यूटी नहीं है. आप अगली बार आओ, मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स ऐसे ही आ जाते हैं, फिर इधर उधर से कॉपी पेस्ट तो बहुत चलता है लैब में. पर वर्चुअल लैब में इट्स इंटरेक्टिव. आप क्या करते हो, एवरी स्टूडेंट विल परफॉर्म एक्सपेरिमेंट, क्योंकि आपने अपना कंप्यूटर पे बैठ के काम करना है, अपनी रीडिंग लेनी है आपने, और आप जब दिल चाहे वो कर सकते हो, जब दिल चाहे आप कर सकते हो. सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट फीचर ऑफ दिस. यू कैन डू इट फ्रॉम एनीवेयर, एनी टाइम, एंड एनीवन कैन डू इट. आपको कोई ऐसा नहीं है कि मेरे को ये क्वालिफिकेशन चाहिए सकता हूँ, नहीं. अगर बेसिक थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग है तो आप ये परफॉर्म कर सकते हो एक्सपेरिमेंट. एंड यू कैन रिसीव द प्रॉम्प्ट एंड पर्सनलाइज फीडबैक. कोई भी एक्सपेरिमेंट करो, डालो वैल्यूज और आपके पास फीडबैक आ जाता है. सो दैट दिस वर द इम्पॉर्टेंट फीचर्स ऑफ द वर्चुअल लैब्स. कैसे काम करती हैं, कैसे इसमें, हाउ इज इट डिफरेंट फ्रॉम द ट्रेडिशनल लैब. नाउ आई विल जस्ट कम टू व्हाट इज एमएचआरडीज वर्चुअल लैब प्रोजेक्ट. एमएचआरडी ने क्या किया है, नेशनल मिशन ऑन एजुकेशन थ्रू इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन एंड टेक्नोलॉजी विच इज NMICT, इसके साथ एमएचआरडी ने एक वर्चुअल लैब्स का हमको कॉम्प्रिहेंसिव वर्चुअल लैब्स का एक रिसोर्स दिया हुआ है. एंड इट इज टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट. आपको कुछ इसके लिए पे नहीं करना होता. बस बेसिक रिक्वायरमेंट है, आपके पास इंटरनेट होना चाहिए. इफ यू हैव इंटरनेट तो आप आराम से ये काम कर सकते हो. सो एमएचआरडी का मकसद ये है कि आप इसको वर्चुअल रिसोर्सेज को इसको यूज, एंड दे हैव इन्वेस्टेड सो मच मनी एंड टाइम, और इतनी सारी लैब्स डेवलप की गई हैं कि आप एक्सपेरिमेंट ढूंढो और एक्सपेरिमेंट को परफॉर्म करो. नॉट फॉर कि हमने एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करना है, पर इसलिए भी परफॉर्म करो कि आपने अपने कंसेप्ट्स को कैसे चेंज करना है, कैसे अपने अपना कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग बढ़ानी है, उसके लिए आप इसको यूज करो. सो इसमें पार्टिसिपेटिंग इंस्टीट्यूट्स क्या हैं, जैसे आपके सर भी कह रहे थे कि इसमें 7 IITs हैं, IIT दिल्ली, बॉम्बे, ये 7 IITs, साथ में IIIT हैदराबाद है, अमृता विद्यापीठ यूनिवर्सिटी है, दयालबाग यूनिवर्सिटी, NIT कर्नाटका, कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग एंड पुणे. सो ऑल दीज इंस्टीट्यूट हैव कोलेबरेटेड टूगेदर टू गिव अस अ सेट ऑफ वर्चुअल लैब्स. अब इन्होंने डिफरेंट डिफरेंट तरह के वर्चुअल लैब्स डेवलप करी हैं, साइंस पे भी हैं और इंजीनियरिंग में भी हैं. सो हमारा फोकस क्योंकि ज्यादा साइंस पे है, और वो भी हमारा फोकस है फिजिक्स के ऊपर, तो आई विल टॉक अबाउट फिजिकल साइंसेज. तो जो ये अमृता यूनिवर्सिटी है, इसने ज्यादा काम फिजिकल साइंसेज में कर रखा है. तो आपको फिजिक्स के रिलेटेड जो एक्सपेरिमेंट्स हैं वो अमृता यूनिवर्सिटी से आराम से मिल जाते हैं. और भी यूनिवर्सिटीज ने आप ये एक्सपेरिमेंट्स करे हुए हैं, और यूनिवर्सिटीज ने भी करे हैं, जैसे कोई दिल्ली, बॉम्बे ने भी कोई कोई एक्सपेरिमेंट्स इसमें से कर रखे हैं, बट मोस्टली एक्सपेरिमेंट्स जो हैं वो अमृता यूनिवर्सिटी के हैं. केमिकल साइंस में देखो, केमिस्ट्री में देखो, तो वो भी अमृता यूनिवर्सिटी के पास है. बायोटेक्नोलॉजी में है, माइक्रोबायोलॉजी के हैं, कंप्यूटर नेटवर्किंग के हैं.
मैं आपको एक डेमोन्स्ट्रेशन अमृता यूनिवर्सिटी का भी दूंगी और आई टेल यू हाउ टू गो फॉर वी लैब, वर्चुअल लैब में आपने जाना कैसे है। तो ये पार्टिसिपेटिंग इंस्टीट्यूट्स थी, एनीबडी कैन हु कैन यूज इट, हाई स्कूल स्टूडेंट्स, मैं फोकस कर रही हूँ हाई स्कूल स्टूडेंट्स। तो इसका मतलब क्या है कि अगर आप अंडर ग्रेजुएट करने आ रहे हो फर्स्ट ईयर और स्टिल आपको कोई अपनी कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग जो प्लस वन प्लस टू में छूट गई है वो भी आप इसके थ्रू कर सकते हो अंडरस्टैंड कॉन्सेप्ट्स को। सो देर आर लॉट्स ऑफ एक्सपेरिमेंट्स अप ऑफ प्लस वन प्लस टू लेवल के, फिर कॉलेज स्टूडेंट्स के लेवल के तो है ही है, रिसर्च करना चाहते हो उसके लिए भी है और इंजीनियरिंग कॉलेजेस के बच्चों के लिए भी है। सो सब तरह के बच्चों को इन्होंने केटर कर रखा है। सो दीज आर द एरियाज ऑफ वर्चुअल लैब्स। हमारे पास फिजिकल साइंसेज, इलेक्ट्रॉनिक्स, कंप्यूटर साइंस, सारा कुछ है। सो बेसिकली फॉर ऑल साइंस एंड इंजीनियरिंग बहुत कुछ है, अगर आप जाके एक्सप्लोर करोगे तो आप देखोगे क्या क्या है। नाउ दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। अब मैं एक इंपॉर्टेंट पार्ट की तरफ आ रही हूँ, आप इसको नोट भी कर सकते हो अगर आप वर्चुअल लैब पे काम करना चाह रहे हो कि आपको क्या चाहिए इसमें, व्हाट आर द रिक्वायरमेंट्स एट द स्टूडेंट्स एंड। सो स्टूडेंट को क्या क्या चाहिए इसके लिए। सो सबसे पहले आपको चाहिए एक कंप्यूटर, मोबाइल्स पे भी चल रहा है ये, मैंने चेक किया है मोबाइल पे भी चलता है। सो कंप्यूटर विद इंटरनेट कनेक्टिविटी, तो आपके पास आजकल इंटरनेट कनेक्टिविटी हर एक बच्चे के पास है, तो जियो का कनेक्शन तो एटलीस्ट सबके पास, मैंने देखा हमारे स्टूडेंट्स के पास था। ऑपरेटिंग सिस्टम विंडोज पे भी चलेगा, लिनक्स पे भी चलेगा, सो विंडोज और लिनक्स दोनों पे चलता है। अडोबे फ्लैश प्लेयर चाहिए आपको इसके लिए, थर्ड और फोर्थ आपको चाहिए एनी वेब ब्राउजर, कोई भी चलेगा, गूगल भी चलेगा, गूगल क्रोम पे काम कर सकते हैं, मोज़िला फायरफॉक्स पे हो सकता है, इंटरनेट एक्सप्लोरर पे हो सकता है। सो दीज थिंग्स आर देयर, फोर थिंग्स तो ये चाहिए चाहिए, और फिफ्थ है ये इंपॉर्टेंट, एक गूगल आईडी और एन ओपन आईडी। तो आपको एक आईडी बनानी होती है क्योंकि कई लैब्स ऐसी हैं जो बिना आईडी के भी आपको काम करने देती हैं। आप जाइए, आप वर्चुअल लैब टाइप करें, आप काम करें, आपका रिजल्ट भी आ जाते हैं, सब कुछ चलता है। कई कई इंस्टीट्यूट्स आपको ये अलाउ करती हैं बिना आईडी के काम के लिए, पर कई इंस्टीट्यूट्स हैं जो बिना आईडी के आपको सिमुलेटर यूज नहीं करने देती। तो आप अगर अपना एक आईडी बना लो तो आप सिमुलेटर कोई भी यूज कर सकते हो, फिर वहां पे सिमुलेशन तभी होगी अगर आपके पास आईडी होगा। स्पेशली अमृता वर्चुअल लैब, इसको इसमें काम करने के लिए आपको आईडी बनानी पड़ती है। सो आई थिंक दिस इज दीज पॉइंट्स आर क्लियर। सो जस्ट यू नीड कंप्यूटर विद इंटरनेट कनेक्टिविटी, आपके पास ऑपरेटिंग सिस्टम चाहिए, वो नॉर्मली आपके लैपटॉप पे होता है, विंडोज तो होते ही होते हैं, अडोब फ्लैश प्लेयर आप डाउनलोड कर सकते हो। उसके बाद आपको एक वेब ब्राउजर चाहिए, वो भी आपके सिस्टम पे होता है, गूगल क्रोम में तो हम काम करते ही करते हैं। और आपको एक आईडी बनानी है, मैं आपको नेक्स्ट स्लाइड में आपको बताऊंगी कि आपने आईडी कैसे बनानी है। सो अगर ये पॉइंट्स अगर आपने नोट कर लिए हो तो हम आगे चलते हैं। अब क्या है कि आपने कैसे फाइंड करना है अपनी लैब को, आपका जो इंटरेस्ट है उसको कैसे आपने फाइंड करना है। सो देर आर टू वेज, पे जाते हैं vlab.co.in पे, इस पे आप जाएंगे vlab.co.in पे। अब आप सर्च कर, बिकॉज देर आर लॉट्स ऑफ लैब्स, तो आपको सर्च करनी है कि आपको कौन सी लैब यूज करनी है। देर आर टू वेज, आप या तो इंस्टीट्यूट वाइज उसको सर्च करें, आप टाइप करें अमृता यूनिवर्सिटी तो अमृता यूनिवर्सिटी की लिस्ट आती है, या फिर आप टाइप करें कि आपको चाहिए जंक्शन डायोड या फिजिक्स या केमिस्ट्री, तो वो उस तरह से आपको वर्चुअल लैब्स पर दे देगा। मैं आई टेल यू जब मैं इस पे डेमोन्स्ट्रेशन दूंगी तो मैं बताऊंगी आपको कैसे करना है ये। तो आप दोनों तरह से इसको सर्च कर सकते हैं। नाउ लेट मी गिव यू अ टूर कैसे हमने काम करना है। तो मैं एक थोड़ा सा आपको अमृता यूनिवर्सिटी की तरफ लेके जाऊंगी, उसके बाद हम जनरल बी लैब को भी डिस्कस करेंगे। तो अमृता यूनिवर्सिटी में जब आप टाइप करते हैं, गूगल करते हैं अमृता वर्चुअल लैब्स, अब अगर इतना भी टाइप करो अमृता वर्चुअल लैब्स तो आपको ये वेब पेज देखना शुरू हो जाएगा। आप क्लिक करो, आपके पास सामने ये वेब पेज आ जाता है, ठीक है। अब आपने सबसे पहले हमको इसमें लॉगिन करना पड़ता है, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया लॉगिन करना क्यों जरूरी है, क्योंकि अगर आपको सिमुलेटर यूज करना है तो आपको ये यूनिवर्सिटी सिमुलेटर तभी यूज करने देगी अगर आप लॉगिन होगे, ठीक है। तो सबसे पहले आपने लॉगिन करना है, तो अगर लॉगिन करने के लिए हमको रजिस्टर होना पड़ता है, तो आप नेक्स्ट स्लाइड में मैं दिखा रही हूँ कि आपको रजिस्टर कैसे होना है।
तो अगर आप पीछे जाएंगे तो यहाँ पे नीचे आएगा आपके पास लॉगिन और रजिस्टर, यहाँ पे लिखा होगा, मैं अभी दिखा भी दूंगी आपको, लॉगिन और रजिस्टर। तो आप पहले सबसे पहले आपको सबसे पहले रजिस्टर करना है। तो आप रजिस्टर करने के लिए जब आप बटन प्रेस करेंगे रजिस्टर, तो आपके पास ये राइट वाला फॉर्म आएगा, एक फॉर्म आएगा, ये वाला ज्यादा बड़ा लंबा फॉर्म नहीं है। आपको एक ईमेल आईडी देनी है अपनी, गूगल आईडी दे दो चाहे याहू दो, कुछ भी दे सकते हो। उसके बाद आपको एक पासवर्ड रखना है अपना, और अपना नाम, अपना क्लास, ये कुछ डेटा मांगता है, ये MHRD का प्रोजेक्ट है, ये कुछ डेटा मांग लेता है आपसे, बस इतना सा डेटा है, कुछ ज्यादा नहीं है। आपको अपनी एज ग्रुप लिखनी होती है, जेंडर लिखना है, फोन नंबर देना है, कॉलेज के बारे में बताना है या यूनिवर्सिटी जो भी है, स्टेट अपनी हिमाचल प्रदेश जैसे या पंजाब, आपको जो लिखना है वो आप लिखेंगे, और आप यहाँ पे बटन पे आके अपने आप को रजिस्टर कर लेंगे। सो वन इमिजिएटली आप रजिस्टर हो जाते हो। तो जब आप रजिस्टर हो जाते हो तो ये लेफ्ट वाला आपको दिखना शुरू हो जाता है पार्ट, ये वाला। अब आप लेफ्ट पे देखो तो यहाँ पे एक लॉग इन बटन आता है, ये लॉग इन का, ठीक है। यहाँ पे आपको क्रिएट एन अकाउंट भी दिख रहा है, तो आपने क्रिएट एन अकाउंट में जाना है जब आपने रजिस्टर होना है, क्रिएट एन अकाउंट, ठीक है। तो आपने यहाँ से ये वाला बटन प्रेस करना है, क्रिएट एन अकाउंट करा और फिर अब लॉग इन हो गए। अब लॉग इन होने के लिए आप गूगल से हो जाओ, याहू से हो जाओ, जो भी आपने खोल रखा है, ठीक। तो आप यहां से लॉग इन हो जाओ, और वंस यू हैव बीन लॉग इन, अब आपका पर्पस सॉल्व हो जाता है, सिंपल हो जाता है केस आपके लिए, अब आप अपना काम शुरू कर सकते हैं। तो क्या करना है, आपने लॉग इन हो गए, अब आप जब लॉग इन हो जाते हैं तो आपके पास एक लिस्ट आ जाती है एक्सपेरिमेंट्स की, ये लिस्ट आपको दिखनी शुरू हो जाएगी। हीट एंड थर्मोडायनेमिक्स के एक्सपेरिमेंट्स हैं, हार्मोनिक मोशन पे हैं, मॉडर्न फिजिक्स पे हैं, मैकेनिक्स में हैं, सॉलिड स्टेट फिजिक्स के हैं, बहुत सारी लिस्ट आ जाती है, बहुत सारी लिस्ट आ जाती है आपके पास। आपको चूज करना है कि आपने कौन सा एक्सपेरिमेंट इसमें से करना है। तो मैं जैसे चूज करती हूँ, अब मैं बता रही हूँ कि इसको करने के हमारे क्या फायदा क्या है। देखो मैंने इसमें से ना दो तीन एक्सपेरिमेंट्स ऐसे चूज करे जो मुझे लगा कि मैं अपनी क्लास में उसको पढ़ाती तो जरूर हूं, पर मैं बच्चों को ना कंसेप्ट्स को बड़े अच्छी तरह से नहीं समझा पाती। तो मैं अगर इसको यूज करूं वर्चुअल लैब को अपनी क्लास में, तो मैं उनको समझा सकती हूँ ज्यादा अच्छी तरह से। तो क्या है, हम जो ये मैं एग्जाम्पल ले रही हूँ डॉपलर इफेक्ट का। सो डॉपलर इफेक्ट क्या होता है, पहले हम छोटी क्लास में साउंड में पढ़ते हैं, साउंड के साथ, फिर हम जब आते हैं थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी में इसको पढ़ना शुरू कर देते हैं, है ना। फिर हम पहले साउंड के साथ, फिर लाइट के साथ इसको रिलेट करते हैं। सो दिस इज इम्पॉर्टेंट थिंग। तो मैंने सोचा कि चलो डॉपलर इफेक्ट को पढ़ाया जाए, क्योंकि जब हम प्लस वन में मैं या कभी छोटी क्लास में डॉपलर इफेक्ट पढ़ाते हैं, तो हम बच्चों को क्या बताते हैं कि डॉपलर इफेक्ट में फ्रीक्वेंसीज कैसे चेंज होती हैं। मैं आपको बताती हूँ कैसे करना था। देखो अब मैं पीछे LMS की बात कर रही थी, पिछली किसी स्लाइड में LMS की बात कर रही थी, एसेट की इन लैब्स का LMS बहुत अच्छा है। तो क्या है ये, अगर आपने डॉपलर इफेक्ट खोला, मैंने जैसे पिछली इस पे गई स्क्रीन पे, ये डॉपलर इफेक्ट था, मैंने इसको डबल क्लिक करा तो मेरे पास ये विंडो खुलती है, ये आ जाता है डॉपलर इफेक्ट में। तो अब इस डॉपलर इफेक्ट में मेरे पास सबसे पहले थ्योरी आ जाती है इस एक्सपेरिमेंट की, फिर मेरे पास इस एक्सपेरिमेंट का प्रोसीजर भी है, तो मैं थ्योरी को पहले पढ़ सकती हूँ, इसका प्रोसीजर पढ़ सकती हूँ, फिर मैं सिमुलेटर पे जा सकती हूँ, सिमुलेटर पे काम करके मैं सेल्फ इवेल्युएशन कर सकती हूँ यहाँ पे कि मुझे कितना समझ आ गया, ठीक है। उसके बाद हम असाइनमेंट भी कर सकते हैं, बहुत छोटी छोटी चीजें हैं ये। सेल्फ इवेल्युएशन में 10 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे, असाइनमेंट में छोटा सा काम है, ये कर सकते हैं। रेफरेंस की बुक्स भी हैं आपके पास, अगर आप इसके बियॉन्ड जाना चाहते हो तो आप रेफरेंस बुक्स को कंसल्ट कर सकते हो। मैं एक एग्जाम्पल ले रही हूँ सिंपल डॉपलर इफेक्ट का, ऐसे बहुत सारे हर एक्सपेरिमेंट में आपके पास ये प्रोसीजर है। देन यू कैन ऑल्सो गिव योर फीडबैक, आप एक फीडबैक भी दे सकते हो कि आपको इसमें काम कैसे करके कैसा लगा, या और आपको इसमें क्या चाहिए। तो वो MHRD को जाएगा, और जो ये लैब्स डेवलप कर रहे हैं वो इसमें इनकॉर्पोरेट भी कर रहे हैं चीजों को। तो नॉर्मली ये जो आप फीडबैक जाता है उससे ये जो इनकी लैब्स हैं वो अपडेट भी हो रही हैं, और वो अपडेट होके हमारे पास न्यू वर्जन में आती हैं। सो हम ये सब कुछ कर सकते हैं, वी कैन मेक दीज लैब्स मोर इंटरेक्टिव ऑल्सो, द ओनली थिंग इज यू जस्ट हैव टू पार्टिसिपेट इन इट। तो आपका प्रोसीजर यही रहेगा, गो टू द थ्योरी ऑफ द एक्सपेरिमेंट, देन गो टू द प्रोसीजर ऑफ द एक्सपेरिमेंट फॉर अंडरस्टैंडिंग, एंड देन गो टू द सिमुलेटर, परफॉर्म द एक्सपेरिमेंट, एंड देन सेल्फ इवेल्युएट योरसेल्फ एंड सी
आपको कितना समझ में आ गया, कौन सा कंसेप्ट मिसिंग हो रहा है, और फिर एक असाइनमेंट आप छोटी सी करो, आपको लग रहा है अभी भी नहीं आ रहा है, चलो बुक्स देखते हैं और क्या हो सकता है, मैं कहाँ पे अटक जा रही हूँ या अटक रहा हूँ, ठीक है। सो ये प्रोसेस फॉलो करके आप अपना सेल्फ रिलायंट हो सकते हो, सेल्फ स्टडीज की सेल्फ काम कर सकते हो। तो दिस लैब्स आर वेरी इंपॉर्टेंट टू से, मैं बार बार ये एम्फेसाइज करूंगी, अगर आपको अपना कंसेप्ट किसी भी चीज के लिए कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग को इंक्रीज करना है, एनहांस करना है, तो आप इस एक्सपेरिमेंट्स को सिर्फ एक्सपेरिमेंट्स के लिए ना लें, आप इसको अपना कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग के लिए भी यूज करें। फिर अब मैं आती हूँ, जैसे कि डॉपलर इफेक्ट में क्यों, यू नो क्या होता है, जब हम ट्रेडिशनल वे में पढ़ाते हैं ना डॉपलर इफेक्ट को, तो हम क्या करते हैं, हम बच्चों को बोलते हैं कि दिस इज अपर एंड फ्रीक्वेंसी एफ, ए फ्रीक्वेंसी ऑफ सोर्स है, वेलोसिटी ऑफ साउंड इज इतनी, वेलोसिटी ऑफ ऑब्जर्वर इतना है, और वेलोसिटी ऑफ सोर्स, और एक फॉर्मूला हम उनको देते हैं। आप लोग सब याद करोगे, आपको ऐसा ही पढ़ाया गया होगा। और हम एक एग्जाम्पल लेते हैं कि इमेजिन करो कि एक ट्रेन आ रही है आपकी तरफ, और आप प्लेटफॉर्म पे खड़े हो और ट्रेन का सायरन बज रहा है, उसकी फ्रीक्वेंसी इतनी है, उसकी वेलोसिटी इतनी है। तो हम इस तरह से आपको कॉमन एग्जाम्पल देके सायरन्स का और इस तरह से विसल ब्लो करने का देते हैं एग्जाम्पल, और फिर हमारा ज्यादातर फोकस होता है कि आप इसके न्यूमेरिकल सॉल्व करो। दिस इज द ट्रेडिशनल वे जो हम आपको डॉपलर इफेक्ट प्लस वन में शुरू होता है शायद, ये साउंड में हम इस तरह से पढ़ाते हैं, कहीं भी चले जाओ हम यही कराएंगे। पर वर्चुअल लैब में क्या हो जाता है कि हम आपको विजुअल कंपोनेंट्स दिखा सकते हैं, देयर आर सेवरल विजुअल कंपोनेंट्स, हम उन बच्चों को सोर्स और साउंड भी दे, आप देख सकते हो सोर्स ऑफ साउंड और डिटेक्टर्स कैसे है, आप ये भी देख सकते हो कि अगर आप सोर्स ऑफ साउंड को मूव कर रहे हो या आप डिटेक्टर को मूव कर रहे हो तो फ्रीक्वेंसी कैसे चेंज हो रही है रियल टाइम में, और अगर आपने साथ के साथ आप उसका वेव प्रोफाइल भी देख सकते हो कि वेव कैसे चेंज हो रही है जब सोर्स मूव कर रहा है या डिटेक्टर मूव कर रहा है या सोर्स और डिटेक्टर दोनों मूव कर रहे हैं। अगर आपको याद होगा तो हम ये सारे केसेस लेते हैं कि सोर्स इज मूविंग टुवर्ड्स द लिसनर, लिसनर इज मूविंग टुवर्ड्स द सोर्स, सोर्स एंड लिसनर आर मूविंग अवे फ्रॉम ईच अदर, ऐसे ऐसे हम सारे केसेस लेते हैं, पर हम सारा थियोरेटिकली आपको बताते हैं और न्यूमेरिकली करवाते हैं। पर अब देखो, अब मैं ये सिर्फ स्क्रीनशॉट दिखा रही हूँ, अभी इसमें प्रेजेंटेशन में मैं क्योंकि आपको स्क्रीनशॉट ही दिखा सकती थी, फिर मैं जब लाइव होगा तो मैं आपको लाइव में इसको चला के भी दिखा दूंगी। तो अब देखो कि हम जब वर्चुअल लैब में जाते हैं तो डॉपलर इफेक्ट में ये सारी चीजें हमको दिखाई जाती हैं, हम एक सोर्स को देख सकते हैं, हम एक डिटेक्टर को देख सकते हैं, हम यहाँ से एनवायरमेंट चेंज कर सकते हैं, हम सोर्स की डायरेक्शन को चेंज कर सकते हैं कि सोर्स राइट पे जा रहा है, लेफ्ट की ऑप्शन भी है, रिसीवर राइट पे जा रहा है कि लेफ्ट पे जा रहा है, हम वेलोसिटी ऑफ सोर्स चेंज कर सकते हैं, हम डिटेक्टर की वेलोसिटी चेंज कर सकते हैं, हम सोर्स की फ्रीक्वेंसी भी चेंज कर सकते हैं, ठीक है। और जैसे जैसे हम इसको चेंज कर रहे हैं, इनकी मूवमेंट शुरू हो रही है, हम साथ के साथ ये वेव प्रोफाइल भी देख सकते हैं कि जब सोर्स के पास ये आ रहा है डिटेक्टर तो वेव प्रोफाइल कैसा बन रहा है, जब ये अवे जा रहा है तो वेव प्रोफाइल कैसा बन रहा है, तो आप यहां से देख सकते हो इन सब चीजों को। सो आई थिंक जब आप ये सारी चीजें देखते हो ना, तो ये जो चीज जो डॉपलर इफेक्ट का जो इम्पैक्ट है वो आपके दिमाग में ज्यादा दे रहता है। तो क्या है कि अगर आपको एक्सपेरिमेंट ना भी है क्लास में, नहीं भी करना हो हमने डॉपलर इफेक्ट का, पर एक कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग के लिए हम इन चीजों को करते हैं कि एक्चुअल में हमारे पास होता कैसे है, अगर हम एक चीज को मूव करें दूसरी चीज इधर जा रही हो तो कैसे वेव प्रोफाइल चेंज होगा, और यहाँ पे आपको ये फ्रीक्वेंसीज भी मेजर करके इमीडिएटली दे देता है, यहाँ पे वैल्यू भी फीडबैक इमीडिएट फीडबैक आपके पास आ जाता है, ठीक है। दूसरा एग्जांपल मैं क्यों ले रही हूँ वॉन डी ग्राफ जनरेटर का ले रही हूँ, कि आप बोलोगे शायद कि ये तो हम पढ़ चुके हैं, बेशक हम पढ़ चुके हैं, पर हम कभी फिजिक्स तो कहीं ना कहीं हमारे आती ही रहेगी यूज में बार बार। अब क्या है, मैंने ये दो एग्जाम्पल इसलिए चूज कर रहे हैं कि मैं फोकस इस पे रखना चाह रही हूँ कि हम वर्चुअल लैब को सिर्फ ये ना देखें कि हमने एक्सपेरिमेंट करना है और रीडिंग नोट करनी है, हम ये भी देखें कि ये हमारे और किस काम आ सकता है। तो जब हम वॉन्डीग्राफ जनरेटर पढ़ते हैं, ये प्लस टू का टॉपिक है और ये एग्जाम्स में भी आता है, तो हम क्लास में जब इसको पढ़ाते हैं ना, कोई भी टीचर पढ़ाता हो या आपने भी जब पढ़ा होगा, तो टीचर एक डायग्राम ये चौक से ड्रॉ करता है बोर्ड पे, और फिर उसके बाद ये सारी और आपको बताता है कि देर आर टू पुलिस, देर इज अ बेल्ट और एक चार्ज अकमुलेट होता है यहाँ पे, इस तरह से आपको ये सारी चीजें समझाई जाती है ट्रेडिशनल वे में।
तो हम एक इमेज ड्रॉ करते हैं, पुली की मूवमेंट नहीं बता पाते ना हम बोर्ड पे, तो हम पुली ड्रॉ कर देते हैं और बच्चों को समझाते हैं और वो खुद अपना इमेजिन करते हैं कि कैसे चार्ज उस पर डेवलप हो रहा होगा। तो पर वर्चुअल लैब में एक्चुअली हम क्या कर सकते हैं, बच्चों को दिखा सकते हैं, ये कैसे दिखा सकते हैं, ये पिक्चर देखो और मैं अभी लाइव भी दिखाऊंगी आपको, हम उनको दिखा सकते हैं थ्योरी प्रोसीजर, सेल्फ इवेल्युएशन सिमुलेटर, ये तो सेम चीज चलेगा उनका, ठीक है, थ्योरी भी पढ़ लेंगे वो, वर्किंग भी पढ़ोगे आप, फिर हम यहाँ पे इसको डाइसेक्ट कर सकते हैं, डाइसेक्ट करके हम उनको बता सकते हैं कि ये बेल्ट है, आप देख सकते हो यहाँ पे कि बेल्ट है, पुली है, ब्रशेज होते हैं, वो कौन से ब्रश हैं, ये जनरेटर है, ये कैसे ब्रशेज को मूव कर रहा है, चार्ज कैसे मूव हो रहे हैं, कैसे इसके ऊपर अकोमोडेट हो रहे हैं, और हॉलो जब हम इसको लेके आते हैं तो क्या हो जाता है, डिस्चार्ज कैसे एयर में प्रोड्यूस होता है, कैसे हम इसको मूव करें, वो हम यहाँ से लेंथ चेंज करके ये सारी चीजें क्लियरली बता सकते हैं। सो अब खुद देखो कि एक हम जब बोर्ड पे पढ़ा रहे हैं और अगर हम उनको दिखा के पढ़ा रहे हैं तो क्या ज्यादा इफेक्टिव होगा। मेरे हिसाब से जब हमें ये दिखा के उनको रनिंग चला के रन करता हुआ दिखा के हम पढ़ाएं तो ज्यादा इफेक्टिव हो जाता है। तो आई हैव जस्ट टेकन टू एग्जाम्पल, आप कोई और भी एग्जाम्पल ले सकते थे और भी। और ये देखो न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग जो आप करते हो, इसको मैंने क्यों चूज किया है, मैं आपको ये दिखाना चाहती हूँ कि देखो साथ के साथ ये ग्राफ भी देता है आपको। न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग में ये ग्राफ हम थ्योरी में पढ़ाते हैं कि एक्सपोनेंशियल डिक्रो होगा, जैसे जैसे टाइम बढ़ेगा टेम्परेचर और टाइम का ग्राफ एक्सपोनेंशियली ऐसे जाएगा, तो ये हम पढ़ाते हैं। और यहाँ पे हम जब एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करते हैं और साथ के साथ हम बोलते हैं यहाँ पे आता है ग्राफ के लिए कि शो ग्राफ, ये की आती है, आप इसको बोलो ये शो ग्राफ, तो आपको ये ग्राफ आता है कि जैसे कूलिंग हो रही है तो एक्सपोनेंशियल डिके कैसा हो रहा है। सो यू कैन सी द फीडबैक इमीडिएटली, यू कैन विजुअलाइज द थिंग्स, आप काम भी कर रहे हो और साथ के साथ आप इसको देख भी पा रहे हो। सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट फीचर आई थिंक जो वर्चुअल लैब में है और हम इसका मैक्सिमम यूज उठा सकते हैं ड्यूरिंग दिस पेंडेमिक। प्रिज्म स्पेक्ट्रोमीटर के ऊपर एक्सपेरिमेंट है, आप एंगल ऑफ प्रिज्म देखना चाहेंगे मैं दिखा दूंगी अभी। मिरेकल ऑयल ड्रॉप एक्सपेरिमेंट है जो हमने करवाया क्लासरूम में और बड़ी अच्छी तरीके से हो गया। अच्छा, बायोटेक्नोलॉजी लैब्स भी हैं और यू नो ये IIT बॉम्बे इस पे काम कर रहा है, आप अगर टाइप करो तो आपको ये मिल जाएगा। मैं एक बात कर रही थी पीछे, मैंने एक स्लाइड में बताया कि आप जा सकते हैं लोअर लेवल के एक्सपेरिमेंट, स्कूल लेवल के एक्सपेरिमेंट्स के ऊपर भी, तो आपको देर इज अ फैसिलिटी फॉर दैट ओ लैब्स, आप ऑनलाइन लैब्स इनका नाम है। ये ओ लैब्स जो है ये आपको बेसिक जो फंडामेंटल्स है ना फर्स्ट ईयर प्लस वन के या प्लस टू के, देखो ये फिजिक्स का अगर मैं एग्जाम्पल लू तो ये फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी सबको बताता है, मैथ्स सबके बताता है। आप फिजिक्स का एग्जाम्पल ले रही हूँ क्योंकि मेजोरिटी ऑफ यू आर फिजिक्स बैकग्राउंड से हैं, तो अगर आपको फिजिक्स के बहुत बेसिक चीजें करनी है, कई बार क्या होता है प्लस वन प्लस टू लेवल पे हम एक्सपेरिमेंट्स को छोड़ देते हैं या मतलब बड़े इंटरेस्ट से नहीं करते हैं, तो वो क्लैरिटी नहीं होती चीजों में हमारे पास। सो इफ यू डोंट हैव टू हैव अ एडवांटेज कि आप वो प्लस वन प्लस टू के एक्सपेरिमेंट्स को दोबारा कर सकते हो, तो आप क्या करो, आप इधर जाओ। अब देखो अगर आप देखना चाहते हो, क्योंकि देखो स्क्रूगेज, इवन इफ वी आर वर्किंग इन अंडर ग्रेजुएट क्लासेस हमको स्क्रूगेज को यूज करना पड़ता है बार बार, विड्थ को आपने कहीं भी लेना हो तो हमें यूज करना है, तो आप देखो स्क्रूगेज कैसे वर्क करता है, आप घर बैठे बैठाए इसकी वर्किंग को चेक कर सकते हो ओ लैब के थ्रू। ओ लैब में जाओ, परफॉर्म एन एक्सपेरिमेंट, वर्नियर कैलिपर, सिंपल पेंडुलम, आप फिजिक्स, ये सारे जो आपके जूनियर लेवल के एक्सपेरिमेंट्स थे, बॉयल्स लॉ, सरफेस टेंशन पे लॉ, स्पेक्ट्रोमीटर, रिफ्रेक्टिव इंडेक्स ऑफ लिक्विड, ये आपके पास, मैंने तो बहुत कम लिए है, इससे ज्यादा के रिसोर्सेज आपके पास अवेलेबल है, आप यूज करो, आप देखो कि ये कैसे काम करते हैं, क्योंकि जब आप इवन इफ यू आर इन अंडर ग्रेजुएट क्लासेस ये चीजें आपके बेसिक कंसेप्ट्स ये क्लियर होने ही पड़ेंगे। आप प्लस फर्स्ट ईयर में भी कोई लैब यूज कर रहे हो तो आप फर्स्ट ईयर मैकेनिक्स में देखोगे हम बार बार इसको यूज करते हैं, वर्नियर कैलिपर को हम बार बार स्क्रू गेज को यूज करते हैं, और मोस्टली मैंने क्या देखा है अपनी कॉलेज में, मैंने ये देखा है कि जब हमारे पास फर्स्ट ईयर में बच्चे आते हैं, मोस्ट ऑफ द चिल्ड्रन दे डोंट नो हाउ टू टेक रीडिंग ऑफ वर्नियर कैलिपर एंड स्क्रू गेज। उसका प्रॉब्लम क्या है कि 11th और 12th में ज्यादातर बच्चे डमी क्लासेस में पढ़ते हैं और डमी क्लासेस करते हैं और उनको लैब्स दिखाई ही नहीं जाती, करते ही नहीं है प्लस वन प्लस टू लेवल पे।
वो सिर्फ नोटबुक बनाते हैं, प्रैक्टिकल फाइल बनाते हैं, तो उनको ये कुछ नहीं पता होता जब हम फर्स्ट ईयर में पूछते हैं। तो बहुत अच्छा रिसोर्स हमारे पास अवेलेबल है, अगर आप जेन्युइनली इंटरेस्टेड हो फिजिक्स में काम करने के लिए, तो अपने फंडामेंटल्स को आप कैसे, कंसेप्ट्स को आप कैसे इंक्रीज कर सकते हो, अंडरस्टैंडिंग को कैसे इंक्रीज कर सकते हो, कन्वर्जन ऑफ गैल्वेनोमीटर इनटू एमीटर, वोल्टमीटर, ये सारी चीजें आप देख सकते हो जूनियर लेवल की। गो टू ओ लैब्स, ओ लैब्स में भी जाने का आपको एक ही है, ये भी अमृता यूनिवर्सिटी का है बनाया हुआ है, तो आपको सिर्फ लॉग इन होना है, सेम आई डी से आप लॉग इन इसमें भी हो सकते हो। जो आपने एक लॉग इन बना ली ना अपनी अमृता यूनिवर्सिटी के लिए, आप उससे इसमें लॉग इन हो सकते हो। ठीक है, ये मैंने एक एग्जांपल स्क्रीनशॉट लिया कि अगर आपने ट्रांजिस्टर कैरेक्टरिस्टिक्स करनी है तो आप कैसे कर सकते हो। ये अपरेटस दिया होगा, सर्किट डायग्राम होता है, उसके साथ आप कनेक्ट करो। उसके अलावा देखो मैथमेटिक्स का भी एक केस है, तो बहुत इंटरेस्टिंग वे में दे हैव शोन कि आप वॉल्यूम ऑफ स्फीयर को कैसे कैलकुलेट करते हो। हम तो वॉल्यूम ऑफ स्फीयर फॉर्मूला याद कर लेते हैं ना, वॉल्यूम ऑफ स्फीयर 4π3πr² ऐसे से। अब देखो कि कैसे आपने कैलकुलेट करते हो, एक बार जाके आप मैथमेटिक्स की जो ये वर्चुअल लैब है इसको चेक करना। दे हैव शोन अस कि सरफेस एरिया ऑफ स्फीयर कैसे हम निकालते हैं, बहुत इंटरेस्टिंग वे में, एक फंडामेंटल इसका प्रिंसिपल क्या है उसको एक्सप्लेन करके बताया है अंडरस्टैंडिंग के लिए। सो बिकॉज मैथ्स एंड फिजिक्स आर रिलेटेड, हम बहुत जगह मैथ्स को मॉडल यूज करते हैं, मैथमेटिकल मॉडल हमारे यूज होते ही होते हैं फिजिक्स में, तो ये बेसिक अंडरस्टैंडिंग के लिए बहुत फायदेमंद रहता है वर्चुअल लैब्स का ये पार्ट जो मैंने एनालाइज किया काम करते हुए। ठीक है, नाउ लेट मी कम टू द थर्ड पार्ट ऑफ माय प्रेजेंटेशन, जिसमें मैंने आपको बोला था कि मैं आपको बताऊंगी कि मेरे स्टूडेंट्स ने जब ये यूज करी वर्चुअल लैब्स तो उन्होंने मुझे क्या किया। तो मैंने उनके साथ काफी एक्सपेरिमेंट्स करे हैं, मैंने डिफरेंट क्लासेस के साथ एक्सपेरिमेंट्स किए हैं, लाइक फर्स्ट ईयर के साथ, सेकेंड ईयर को कुछ और दिया, थर्ड ईयर को कुछ और दिया, मेलिकन ऑयल ड्रॉप मैंने थर्ड ईयर के साथ भी किया, फर्स्ट ईयर के साथ आई डिड एन एक्सपेरिमेंट ऑन फ्लाईव्हील एक्सपेरिमेंट। हमारे यहाँ फर्स्ट ईयर को मैकेनिक्स में आता है, तो मैं मैकेनिक्स का पेपर पढ़ा रही थी, तो मैंने मैकेनिक्स का एक्सपेरिमेंट उनको दोनों तरह से कराया। तो अगर कोई फर्स्ट ईयर या सेकेंड ईयर थर्ड ईयर के स्टूडेंट हो तो आपको याद आ जाएगा कि लैब में आप इस तरह से काम करते थे फ्लाईव्हील के, आप एक के पास एक ये स्प्रिंग, आपके पास एक स्लॉटेड वेट्स होते हैं, थ्रेड है, काउंटर होता है, फ्लाईव्हील होता है, और आप क्या करते हो इस एक्सपेरिमेंट में एक वॉच लेके, स्टॉप वॉच, यू कैलकुलेट फाइंड आउट दिस नंबर ऑफ काउंट्स, आप देखते हो ना नंबर ऑफ काउंट्स लेते हो, इनिशियल फाइनल एंगुलर वेलोसिटी कैलकुलेट करते हैं हम, जब ये पहले तो हम इसको रैप करते हैं, फिर अनरैप करते हैं, टाइम भी नोट करते हैं, साइमल्टेनियसली सिंक्रोनाइज करके हम ये सारी चीजें करते हैं। तो ये करने के बाद भी यूज दिस फॉर्मूला और टू कैलकुलेट मोमेंट ऑफ इनर्शिया, तो आप हाइट वाइट सब यूज करते हो स्केल लेके। ठीक है, पर अगर आप वर्चुअल लैब में जाओ तो हमारे पास इस तरह का कुछ सिनेरियो आता है, हमारे पास ये वर्चुअल लैब में ये फ्लाईव्हील आ जाता है, ये काउंटर आ जाता है, ये क्लॉक हो जाती है, और एक एनवायरमेंट भी हो जाता है। तो इसमें मैं शो यू वर्चुअल लैब का एक और फायदा क्या दिखता था मुझे, फन कैसे कर हमने देखा इसमें, इस लैब को एक्सपेरिमेंट करते हुए बच्चों ने हमारे ने कैसे फन भी था एक थोड़ा सा, वो भी मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। तो क्या है कि आप वर्चुअल लैब में करते हो तो आपको ना ये नोट करने की जरूरत नहीं होती, ये काउंटर अपने आप सब कुछ नोट करता है, टाइम अपने आप इसमें क्लॉक में आ जाता है, आपने सिर्फ यहां से इसको फ्लाईव्हील को स्टार्ट करना होता है और होल्ड करना होता है, दैट्स इट, दो काम किए, फिर ये सारी रीडिंग्स ली और आपने इसमें डाली वर्कशीट, ये डाली हमने सारी वैल्यूज और उसने हमको मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैलकुलेट करके दिखा दिया कितना है। ठीक है, तो हमने ये काम कर लिया मोमेंट ऑफ इनर्शिया, मैंने बोला आप वर्चुअल लैब में भी करो और जाके ट्रेडिशनल में भी करो और फिर मुझे फीडबैक दो। तो मैंने उनके साथ एक सोचा कि ये काम किया जाए, इनसे फीडबैक लिया जाए ताकि मुझे पता चले कि आगे काम करना भी है इसके साथ कि नहीं करना मुझे वर्चुअल लैब्स के साथ में। तो मैंने क्वेश्चन दे दिया, सो आई वुड लाइक टू डिस्कस विद यू ऑल्सो। तो मैंने उसमें 5-6 स्टेटमेंट्स थी उस क्वेश्चनेयर में। तो पहला स्टेटमेंट मैंने उनसे पूछा कि आई थिंक आई लर्न मोर क्लियरली द कॉन्सेप्ट ऑफ मोमेंट ऑफ इनर्शिया बाय पार्टिसिपेटिंग इन वर्चुअल लैब कंपेयर टू ट्रेडिशनल लैब। तो मैंने कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग की बात करी कि आपके कॉन्सेप्ट कहाँ ज्यादा क्लियर होते हैं जब आप वर्चुअल लैब पे काम कर रहे हो बार बार या आप ट्रेडिशनल में।
तो आपने देखो कि मेजोरिटी एग्री कर रही थी कि हमारे कॉन्सेप्ट्स वर्चुअल लैब पे काम करके ज्यादा अच्छा हो जाता है। आई थिंक बार बार वो उसको कर रहे थे ना, तो वो जहां भी अटक रहे थे वो चुपचाप अपना देख रहे थे, मैं कहां अटक रहा हूँ, अब क्या प्रॉब्लम होगी मेरे साथ। तो उन्होंने मुझे बोला कि हम बहुत मेजोरिटी इसके साथ एग्री करगी कि हमारे कॉन्सेप्ट इसके साथ अच्छे हो जाते हैं। देन आई आस्क देम, आई लर्न मोर हाउ अबाउट टू परफॉर्म फिजिक्स एक्सपेरिमेंट प्रोसीजर। तो मैं देख रही हूँ कि मेजोरिटी उसमें भी एग्री कर रही है कि प्रोसीजर मेरे को अच्छा समझ में आ जाता है जब मैं इसमें वर्चुअल लैब में काम करती हूँ। वो भी रीजन यही है ना, देखो आप बार बार किसी चीज को यूज करोगे तो आपको प्रोसीजर समझ आ जाता है। तीसरा मैंने पूछा उनसे कि हाउ टू यूज फिजिक्स लैब इक्विपमेंट, ये आपको कैसा लग रहा है। तो आप देखोगे मेजोरिटी ऑफ मेरी स्टूडेंट्स ने कुछ ज्यादा पॉजिटिव रिस्पॉन्स नहीं दिया मुझे, और साथ में कुछ अनडिसाइडेड भी थे बेचारे बच्चे मेरे, कि वो बोल रहे हैं कि आई आस्क देम आई लर्न मोर अबाउट हाउ टू यूज फिजिक्स लैबोरेटरी इक्विपमेंट ऑफ लाइफ, वो डिसएग्री कर रहे थे। तो ये थोड़ा मेरे लिए था कि इक्विपमेंट कैसे यूज करना है, वो उनको वर्चुअल लैब में ज्यादा क्लैरिटी नहीं हो रही थी। एंड आई एग्री विद देम ऑल्सो, मैं डिनाई नहीं करती इस बात को कि इक्विपमेंट को हमने कैसे यूज करना है, वो जब तक हम उसको टच नहीं करते, जब तक हम उसके साथ फिडल नहीं करते, हम नहीं सीख सकते। ठीक है, तो मेरे को ये बात समझ में आ रही थी उनके, आई एग्री विद देम ऑल्सो। फिर एक था, आई थिंक वर्चुअल लैब्स आर मोर यूजर फ्रेंडली एंड लेस टाइम कंज्यूमिंग, सो मेजोरिटी अग्रीड। और आप भी देखोगे कि यस, ये काफी यूजर फ्रेंडली भी है और टाइम कंज्यूमिंग भी कम है। देन आई आस्क देम आई वुड प्रेफर टू पार्टिसिपेट इन वर्चुअल लैब कंपेयर टू ट्रेडिशनल लैब। तो मैंने देखा मेजोरिटी जो है ना वो बोल रही है कि प्रेफर नहीं करेंगे हम वर्चुअल लैब में काम करना, करना चाहते हैं बट फिर भी उनकी प्रेफरेंस ट्रेडिशनल लैब की तरफ थी। आप देख रहे हो कि अनडिसाइडेड और डिसएग्री मेरे पास ज्यादा आ रहे थे। चलो आई सेड कि ठीक है, हमारे पास चॉइसेस हैं, अगर तो चॉइस है तो हम ट्रेडिशनल लैब यूज कर सकते हैं, अगर नहीं है तो आई थिंक वर्चुअल लैब्स कैन रिप्लेस, मैंने ये भी पूछा उनसे, दे कैन रिप्लेस रियल लैब एक्सपेरिमेंट्स। तो उन्होंने बोला देखो अब तो सबने नाई करनी शुरू कर दी कि नहीं, दे कैन नॉट रिप्लेस। सो वन थिंग वॉज वेरी क्लियर कि स्टूडेंट्स दे वॉन्ट, फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स हैं ये मेरे, फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स भी इवन दे वॉन्टेड दैट दे वॉन्टेड टू पार्टिसिपेट इन ट्रेडिशनल लैब, रियल लैब, वो देखना चाहे, चाहे जितना मर्जी टीडियस जॉब हो पर वो करना चाह रहे थे। ठीक है, तो मैं ये बात तो मैं अभी क्लियर कर रही हूँ आपके साथ सामने भी कि वी कैन नॉट रिप्लेस आर ट्रेडिशनल लैब बाय वर्चुअल लैब्स। ये मैंने एक क्लास के साथ नहीं, मैंने दो तीन क्लासेस के साथ ये रिस्पॉन्स चेक करे है कि कई बार होता है ना कि फर्स्ट ईयर के बच्चे अभी इमेच्योर हैं, दे हैव जस्ट एंटर्ड इन द कॉलेज, तो शायद इनको लग रहा है ऐसा, पर नहीं, आई हैव डन दिस एक्सरसाइज विद माई सीनियर स्टूडेंट्स ऑल्सो एंड आई हैव गॉट द सेम रिस्पॉन्स कि ट्रेडिशनल लैब में वो बच्चे काम करना चाहते हैं टू लर्न द एक्सपेरिमेंट्स, और पर वो ये रिप्लेस भी नहीं करना चाहते। पर अब मैं आ रही हूँ कि हम लोग इसको हम क्यों यूज करें, मेरे स्टूडेंट्स दे कन्वेड मी दैट द यूज ऑफ वर्चुअल लैब हैज बेनिफिटेड देम, दे हैव लर्न मोर फिजिक्स कॉन्सेप्ट्स एंड क्लैरिटी ऑफ प्रोसीजर ऑफ द एक्सपेरिमेंट। सो आई एम टॉकिंग अबाउट हम प्लस पॉइंट क्या ले सकते हैं वर्चुअल लैब से। ठीक है, दे ऑल्सो रिपोर्टेड दैट दे हैड इंजॉयड इट, तो आपको एक फन की तरह भी हम इसमें इंजॉय कमेंट के साथ आप लैब को देख सकते हो। बट दे रिवील दैट टू नो हाउ टू यूज लैब इक्विपमेंट दे विल प्रेफर ट्रेडिशनल लैब, सो एग्री विद देम। उसके बाद उन्होंने बोला द वर्चुअल लैब्स कैन नॉट बी यूज एज ए सब्सिट्यूट, तो हम सब्सिट्यूट की तरह नहीं, हम खत्म नहीं करेंगे ट्रेडिशनल लैब को। सम स्टूडेंट सेड कि जब हम काम करते हैं वर्चुअल लैब में हमें डिफिकल्टीज दिखती हैं, सो वी नीड अ टीचर ऑल्सो विद अस। सो आई एग्री, ओके ठीक है, डाउट्स होते होंगे, करना भी पड़ेगा। सो वर्चुअल लैबोरेटरी, स्टिल आई फाइंड दैट वर्चुअल लैबोरेटरी इंक्रीजेस स्टूडेंट्स मोटिवेशन अबाउट द एक्सपेरिमेंट्स। उन्होंने एक्सपेरिमेंट्स किए तो सही, कम से कम सेल्फ लर्निंग एटीट्यूड इंक्रीज हुआ क्योंकि उन्होंने थ्योरी पढ़ी, प्रोसीजर पढ़ा, काम किया खुद, सो सेल्फ लर्निंग एटीट्यूड भी इंक्रीज करेगा वर्चुअल लैब, थियोरेटिकल अंडरस्टैंडिंग भी इंक्रीज करता है, एंड इट कैन एक्ट एज ए प्री रियल लेबोरेटरी डेमोन्स्ट्रेटर। सो आई पर्सनली फील कि आप ये प्री रियल लैब की तरह भी एज ए डेमोन्स्ट्रेटर हम इसको यूज कर सकते हैं अपनी लैब में, एक डेमोन्स्ट्रेशन दी फिर काम किया और अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी। सो आई वुड लाइक टू कंक्लूड क्या है कि पेंडेमिक हैज कंपेल्ड अस द एजुकेटर्स टू रीथिंक आवर रोल टू एजुकेट फ्यूचर जनरेशन, यू नो। सो we know that technology can play
इम्पोर्टेंट रोल. हमें पता है हमारे बच्चे बड़े टेक्निकल सेवी हैं, उनके पास कंप्यूटर हैं, तो क्यों ना एक हम ऐसा टूल उनको दे जिससे वो अपने ये सारी चीजें अपने फोन पे कर सके. तो उसके लिए वर्चुअल लैब्स कैन बी अ गुड, बहुत बढ़िया रिसोर्स हो सकता है हमारे लिए. ठीक है, हमारे को कॉस्ट की भी चिंता नहीं करनी पड़ती. और लॉकडाउन के टाइम पे तो स्पेशली हमारे को जब सोशल डिस्टेंस मेंटेन करने के लिए बोला है, तो वर्चुअल लैब्स कैन एक्ट एज ए बून फॉर अस. और एक नया पर्सपेक्टिव भी मिल जाता है लर्निंग के लिए हमारे को, कि कैसे सीखते हैं हम, सेल्फ लर्निंग कैसे की जाती है. सो और तुम वेबसाइट पे जाके अपने हिसाब से इसको स्टूडेंट्स देखें, अपनी स्पीड के साथ काम करें, और कुछ और नया चीज भी निकल के आ सकती है जब आप नए तरीके से देखते हैं. ठीक है, तो वर्चुअल लैब्स कैन बी एन ऑल्टरनेटिव टू फिजिक्स लैब, देन रियल लैब्स आर अनअवेलेबल. जैसे कि आजकल रियल लैब हमारे पास अनअवेलेबल है, हम कॉलेज नहीं जा पा रहे हैं, स्टूडेंट्स कॉलेज नहीं आ पा रहे हैं, तो हम इस ऑल्टरनेटिव को यूज कर सकते हैं. ठीक है, मे नॉट कम्प्लीट रिप्लेसमेंट नहीं है हमारी ये फिर भी, पर हमारी जो आज की नीट है उसको ये काफी हद तक कैटर कर सकती है. सो विद दिस आई वुड कंक्लूड, और दीज वर द रेफरेंसेस फॉर माई टॉक, एंड नाउ आई विल जस्ट गो फॉर द हैंड्स ऑन सेशन. सो शुड आई गिव यू अ पॉज, अगर आपने बात करनी है कि मैं डायरेक्टली आपके साथ शेयर कर दूं उस स्क्रीन को. Yes, madam, you can share the screen. उसके बाद हम questions से session. ठीक है, ठीक है सर, ठीक है. So I would like to go to sorry. I will share the screen with you. So first of all, I would like to आपको screen दिख रही है ये जो? Yes, yes. Virtual app का दिखना शुरू. ठीक है, सो ये चीज है, मैंने आपने देखा मैंने टाइप किया है vlab.co.in. तो आप vlab.co.in टाइप करेंगे तो आप इस वेब पेज पे आ जाते हैं. ठीक है, यहाँ पे आप आके सर्च कर सकते हैं लैब को. टाइप हियर फिजिक्स, तो मेरे पास सारी फिजिक्स या फिजिकल केमिस्ट्री करके आ जाती है, और साथ में मुझे ये भी बता देता है कि कौन ये दे रहा है. अमृता लैब दे रही है, IIIT हैदराबाद भी इस लैब को दे रहा है. So I can choose, ये physical chemistry बता रहा है, I can type physics also. तो अगर मैं physics type करूं यहाँ पे, तो आपको ये अभी इस पे physics में ये हमें अभी बता नहीं रहा है कुछ, पर ये physics अगर आप टाइप करें या कुछ करें तो आपको पास आ जाता है. Another way is कि आप जाए और नीचे आपके पास, one minute, सर्च पे आ गए ना ये, अगर हम नीचे जाएं तो हमारे पास सारी यहाँ पे सारी साइट्स हैं, ये ब्रॉड एरियाज दिए हुए हैं सारे. अगर आप फिजिकल साइंसेस पे जाएं यहां से, यहां दो तरीके हैं हमारे पास वर्चुअल लैब्स पे जाने के. सो पहला तरीका ये था, मैंने इसको फिजिकल साइंस पे क्लिक किया और मेरे पास ये सारी लैब्स आ गई फिजिकल साइंसेस की. एस्ट्रोफिजिक्स, इंट्रैक्शन, सॉलिड स्टेट फिजिक्स लैब, इलेक्ट्रिसिटी, मैग्नेटिज्म, ये सारी आ जाती हैं मेरे पास, सारी लैब्स आ जाती हैं. नीचे तक देख लेते हैं आप, मॉडर्न हार्मोनिक मोशन. अब इसका एक एडवांटेज मैं यहाँ पे ये दिखाना चाह रही हूँ कि सपोज आई चूज फॉर हार्मोनिक मोशन और वेव लैब, आई जस्ट टेकन एन एग्जांपल, यहाँ पे मैं अगर एक लू तो ये यहाँ पे मुझे रेफरेंस बुक भी देता है. इस लैब पे आके मुझे एक रेफरेंस बुक भी मिल जाती है ये. ठीक है, और ये मुझे ये भी बता देता है कि सिलेबस ये कहाँ से मैप हुआ है, किस यूनिवर्सिटी से मैप हुआ है. सो इन्होंने ये 3-4 यूनिवर्सिटीज को ले रखा है जिसका सिलेबस ये मैप हुआ हुआ है इस लैब में. एक और बेनिफिट यहाँ पे आके क्या है कि मैं ये देखिए, ये सिम जो है, क्लिक हियर फॉर NPTEL वीडियो लेक्चर्स. जैसे मैंने अभी हार्मोनिक मोशन पे टाइप किया था, तो मैं अगर इसको क्लिक करती हूँ तो मुझे NPTEL के सारे हार्मोनिक मोशन के ऊपर लेक्चर्स मिल जाते हैं ये. सो आई कैन गो डायरेक्टली फ्रॉम हियर टू NPTEL के लेक्चर्स के ऊपर. तो ये मेरे पास लेक्चर्स हार्मोनिक मोशन के ऊपर. सो स्टूडेंट्स आप सुनिए ध्यान से कि आपको जो लैब करनी है उसके ऊपर आप NPTEL के लेक्चर भी सुन सकते हैं. आपने सिंपल हार्मोनिक ऑसिलेटर सुनना है, ये लेक्चर आपके पास है. यहां से आप क्लिक करें और आपको जैसे लेक्चर सुनते हैं ना आप, किसी भी टीचर का आप अपना लेक्चर सुन सकते हो आप. तो ये IIT के जो भी यूनिवर्सिटी से आपके पास आ रहे हैं टीचर्स, जो भी आपको ये दे रहा है वो आप लेक्चर्स यहाँ पे सुन सकते हैं. और देर आर सो मेनी लेक्चर्स, एक्चुअली कितने सारे आप रिसोर्स देख सकते हो यहाँ पे, पूरे का पूरा सिंपल हार्मोनिक मोशन के ऊपर आपके पास
क्वांटम टनलिंग तक ये दे रखे हैं, जो अंडर ग्रेजुएट क्लासेस के लिए हम पढ़ते हैं क्वांटम मैकेनिक्स में, सारा कुछ क्वांटम मैकेनिक्स, वेव पार्टिकल डुअलिटी, क्वांटम इफेक्ट, ये सारा आप थर्ड ईयर में हमारे यहाँ पढ़ाते हैं मॉडर्न फिजिक्स के अंदर, तो ये आप देख सकते हो यहाँ पे आके, कोई भी आप यहाँ पे आके एक रिसोर्स ये यूज कर सकते हो। गो बैक, आप मॉडर्न फिजिक्स लैब पे जाइए, आप यहाँ पे एनपीटीईएल कोर्सेज देख लीजिए इसके, कोई भी आप टाइप करेंगे तो आपको ये सारी चीजें इस पे मिल जाएंगी। तो मैं एक चीज आपको ये मैं दिखाना चाह रही थी कि आप एनपीटीईएल के कोर्सेज इसमें जाके चेक कर सकते हैं, तो आप देख लेना यहाँ पे आप जाके ऑप्टिक्स पे देखना है, आप ऑप्टिक्स के एनपीटीईएल के कोर्सेज देख लो। सो वन थिंग इज, अगर आप इस लैब पे आते हैं आपके पास लैब्स तो है ही है, साथ में आपके पास और रिसोर्सेज हैं, आप एनपीटीईएल के लेक्चर सुनो, आप बुक्स भी देख सकते हो इसमें, और आप बुक भी है अवेलेबल इसमें, ठीक है। ये चीज थी एक जो मुझे, अभी लैब करके भी सर्च कर सकते हो, डिसिप्लिन वाइज भी सर्च कर सकते हो, लैब के थ्रू भी सर्च कर सकते हो। दूसरा तरीका था आपका सर्च करने का अमृता वर्चुअल लैब के थ्रू, वो भी मैं आपके साथ शेयर करती हूँ, जो मैंने आपको स्क्रीनशॉट में दिखाया, और मेरा फोकस ज्यादा इस पे रहता है क्योंकि ये फिजिकल साइंस को केटर करता है, तो मैं अपनी लैब में ज्यादातर इसको यूज करती हूँ। फिजिकल साइंसेज में अगर आप जाओगे तो आपको सारे लैब मिलते हैं, और क्वेश्चन फिर वही रहता है कि आपको लॉगिन होना पड़ेगा यहाँ पे, तो मैं लॉगिन का बटन प्रेस करती हूँ और मेरा अकाउंट है, तो मैं उस गूगल के थ्रू इसमें लॉगिन हो जाती हूँ। सो आई लॉग इन विद माई गूगल अकाउंट, अगर आपका याहू है तो आप याहू के साथ भी हो जाते हो, क्योंकि सिमुलेटर यूज करना है, तो आपने देखा होगा मैं कैसे लॉग इन हुई हूँ इसके ऊपर अपने गूगल अकाउंट के साथ में, ठीक है। उसके बाद लॉग इन होने के बाद नाउ आई एम एलिजिबल फॉर डूइंग सिमुलेशन, तो मैं फिजिकल साइंसेज पे जाती हूँ। फिजिकल साइंसेज पे जाती हूँ, आपने मेरे स्क्रीनशॉट में देखा होगा कि मैंने आपको ये स्क्रीनशॉट दिखाया था, और वो दिखाया आप वो ये दिखा रही थी मैं, और आपके पास ये थ्योरी है इसकी, आप प्रेस करें, कंप्लीट थ्योरी आ गई आपको, आप प्रेस करें इसको प्रोसीजर को, ये आपको परफॉर्मिंग द सिमुलेशन पूरा दिखाएगा प्रोसीजर क्या है। आप सिमुलेटर पे चले जाए, अब आपके पास सिमुलेटर शुरू हो गया ये, ठीक है, आपको ये दिख जाएगा। मैं बता रही थी कि ये टर्न ऑन करा आपने, ये चार जाने शुरू हो गया, अब मैंने डाइसेक्ट किया तो मुझे ये अंदर से दिखना शुरू होगी, बेल्ट चार्जेस मूव करते हुए, चार्जेस अकमुलेट होते हुए, डिस्चार्ज होते हुए। सपोज आई वॉन्ट टू मूव दिस होलोस्फीयर, तो मैं यहां से इसको मूव भी कर सकती हूँ, ये वाली स्लाइडर्स को मूव करके, आप देख रहे होंगे ये मूव कर रहा है, और आई कैन एक्सप्लेन एवरीथिंग, आई कैन एक्सप्लेन व्हाई डिस्चार्ज हैपेंस, ज्यादा कहाँ होगा, कम कहाँ होगा, ये सारा कुछ मैं इसमें दिखा सकती हूँ, कर सकती हूँ। ये आप जाएंगे तो आपको सेल्फ इवैल्यूएशन ये क्वेश्चंस मिल जाते हैं, जो मैं कह रही थी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन मिलेंगे, आप करें, टिक करें और सबमिट कर दें। अगर आपको असाइनमेंट करनी है आप इस पे जाए, ये आपको असाइनमेंट दे रखी है, आप कर ले इसको। आपको रेफरेंस देखना है, आप रेफरेंस बुक्स पे चले जाइए, ये पूरी बुक्स उसने आपको रेफरेंस दे रखा है कि आपको कहाँ कहाँ आपने जाना है, ठीक है। तो ये था आपका एक पार्ट जो मैंने दिखाया था आपको, और मैं आपके साथ लाइव शेयर करना चाह रही थी, और भी है बड़ा कुछ दिखाने को, इसलिए मैं थोड़ा स्पीड पे काम कर रही हूँ, क्योंकि मेरे पास थोड़ी सी आज टाइम का कॉन्स्टेंट है, पर आप जितना इसको एक्सप्लोर करोगे उतनी ही लर्निंग होगी आपकी, ये मैं आपको श्योर कर रही हूँ। दूसरा मैंने एक आपको दिखाने की कोशिश करी थी डॉपलर इफेक्ट, तो डॉपलर इफेक्ट में भी मैं इफ आई गो टू सिमुलेटर, मैं दिखाना चाह रही थी कि मूव कैसे करती है ना चीजें, ये देखो, अब देखो आपको सोर्स मूव कर रहा है और कितनी ऑप्शन है, आप अब आप इसी को देख सकते हो कि आपका एयर में लेना है आपने, वाटर पे सोर्स और इसको मूव करना है, ग्लास में, स्टील में, तो आपके पास कितनी ऑप्शन है जो हम रियल लाइफ में नहीं देख पाते, बच्चों को दिखा नहीं पाते, हम सिर्फ बोल पाते हैं। मैं करना चाह रहे हो, इसको देखना चाह रहे हो, तो क्या होगा, आप कंपेयर कर सकते हो एयर और वाटर के बीच का केस, ठीक है। तो आपने ये किया, आप यहां से बोल रहे हो सोर्स राइट पे जा रहा है और आपका साउंड लेफ्ट पे जा रही है या राइट पे, जैसे भी आप बोल रहे हो, ये मैंने यहां से इसकी वेलोसिटी चेंज कर दी, इसकी भी वेलोसिटी चेंज कर दी और इसकी फ्रीक्वेंसी भी चेंज कर दी।
आप देखोगे कि आपकी ये जो वेव्स है ना ये चेंज हो रही है यहाँ पे, अभी देखना आप, ये चेंज हो रहा है यहाँ से, चेंज इन वेव्स भी आपको दिखती है और ये डिटेक्टेड फ्रीक्वेंसी यहाँ से आपको दिखेगी जब ये पास में आएंगे, आपको दिख जाएगा ये अपेरेंट फ्रीक्वेंसी जब कैलकुलेट होगी तो आपको यहाँ पे वैल्यू दिख जाएगी जीरो की जगह में क्या आ रही है, ठीक है। तो आपको परफॉर्म करो, आप देख रहे हो अभी अभी आपकी वेव क्या दिख रही है, कुछ नहीं, स्ट्रेट लाइन, सोर्स इधर जा रहा है, आपका साउंड रिसीवर वहां जा रहा है, आप चेंज करो, आप बोलो कि ये, अब देखो ये जब पास में आए तो ये हम फ्रीक्वेंसी अपेरेंट फ्रीक्वेंसी इसने कैलकुलेट करके 200 दिखा दिया आपको हर्ट्ज, और आपका ये जो वेव है वो भी चेंज हो गया। सो नाउ यू कैन सी, आप इस एक्सपेरिमेंट को परफॉर्म करो, पैरामीटर्स को चेंज करो, उसके बाद आपके रिजल्ट में क्या चेंज आता है वो देखो, कंपेयर करो और अपने देखो कि क्यों हो रहा है ये सब कुछ। सो जो मैं एम्फेसाइज कर रही हूँ बार बार कि कंसेप्ट को देखो कि क्यों ये मेरे चेंज होती है चीजें, क्या कंसेप्ट है इसके बीच में, आप उसको यूज करते हो इसकी तरह से, इस तरह से आप इसको देख के यूज कर सकते हो। लेट मी टेक वन मोर एग्जाम्पल दिस, मैं जरा थोड़ी पहले अभी फ्लाई व्हील का तो मैंने आपको दिखाई दिया कैसा था, एक एक चीज और बताना चाह रही थी मैं आपको प्रोजेक्टाइल मोशन का। प्रोजेक्टाइल मोशन में भी थोड़ा सा ये टाइम, हाँ ये प्रोजेक्टाइल मोशन का एक चीज और क्या बताना चाहती हूँ मैं इसमें आपको कि आप कंपेयर कैसे कर सकते हो चीजों को, देखो क्या कितनी ऑप्शन होती है हमारे पास इसमें। प्रोजेक्टाइल मोशन भी हमारे बहुत काम आता है, इवन हम आजकल जैसे कंप्यूटेशनल फिजिक्स का पेपर पढ़ा रहे हैं सेक में, उसमें भी हम प्रोजेक्टाइल मोशन की बात करते हैं। तो यहाँ पे एनवायरमेंट्स हैं आपके पास, आप एक प्रोजेक्टाइल बोलते हो कि हम प्रोजेक्टाइल थ्रो कर रहे हैं इस वेलोसिटी से, आप उसका एंगल ऑफ प्रोजेक्शन यहाँ से सेट कर देते हो, आप कैनन की हाइट भी सेट कर देते हो, आप बोल रहे हो आप ये एक्सपेरिमेंट अर्थ पे कर रहे हो जहां एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी इतना है, ठीक है, और आपने फायर कर दिया प्रोजेक्टाइल, ठीक है। तो आप जब फायर करते हो प्रोजेक्टाइल को, ये फायर हो गया प्रोजेक्टाइल, और अब आपके पास हम आ रहे हैं बच्चों को हॉरिजॉन्टल रेंज बताते हैं और आप हाइट बताते हैं, तो आपके पास ये स्केल होता है, आप इस स्केल को लाओ और ये पे नाप सकते हो इससे, ठीक है, ये नाप सकते हैं हम। पर इस एक्सपेरिमेंट में मैं क्या बताना चाह रही हूँ आपको कि देखो ये प्रोजेक्टाइल मैंने अर्थ पे फेंका तो ये हाइट और रेंज है, लेट मी गो टू मून और मून से फायर कर रहे हैं सपोज इसी को, तो हमारे पास क्या प्रोजेक्टाइल मोशन कैसा होगा, ठीक है। अब मैंने एनवायरमेंट चेंज कर दिया, आई सेड नहीं यूरेनस पे देखते हैं, सो इट्स अ फन, आप चेंज कर सकते हो, आप देख सकते हो कि क्या हो रहा है एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी के साथ हमारी चीजें कैसे चेंज हो रही हैं, आप ये देख सकते हो साथ के साथ, हॉरिजॉन्टल रेंज टाइम को आप नोट कर सकते हो, आप कंपेयर कर सकते हो, आप मतलब आप, मैं जो पीछे बोल के आई हूँ कि इट कैन चेंज योर पर्सपेक्टिव ऑल्सो कि क्या हो रहा है, आप ये देख रहे हो क्या हो रहा है इसमें, आप देख रहे हो हाइट कैसे चेंज हो रही है जब मैं एनवायरमेंट हूँ, जब मैं वैल्यू ऑफ जी चेंज कर देती हूँ, आप इसके डिटेल्स में जा सकते हो, यू कैन अगेन द प्रोसेस इज सेम, गो टू फर्स्ट हिट करो को असाइन करो, ठीक है। आई होप मैंने आपको तीन चार केसेस दे दिए हैं इसके, उसके अलावा आपको एक और मैं बताती हूँ, मिलिकन्स ऑयल ड्रॉप एक्सपेरिमेंट भी था जो मैंने, जो काफी डिफिकल्ट लगता है आपको जब आप उसमें करते हो एक्चुअल लैब में, पर उसी लैब को आप करने के लिए, मॉडर्न फिजिक्स में था वो, उसी लैब को करने के लिए आप जा सकते हो इस लैब में पहले एज ए डेमोन्स्ट्रेटर, इसको आप डेमोन्स्ट्रेशन देखो इसकी, इसको करके चेक करो, उसके बाद आप रियल लैब में जाओ, क्योंकि रियल लैब में करना बहुत, उसमें बहुत सिंक्रोनाइजेशन चाहिए आपको। तो आप इसको स्टार्ट करते हो, आपने ऑलिव ऑयल लिया, उसके बाद आपने शुरू हो जाते हैं आपके यहाँ पे, आप यहाँ से इसको एक ड्रॉप को चूज करके, जैसे हम निकालते हैं ना V1, L1 और T1, पर आपको ये ध्यान से देखना पड़ेगा स्केल को, और एक टाइम यहाँ से आपको नोट करना पड़ेगा, उसके बाद आप उसकी वोल्टेज ऑन करें, और उसके बाद आप बोलते हो, अब बेसिक प्रिंसिपल इसका मिलिकन ड्रॉप का क्या होता है, यू टेक अ ड्रॉप, ड्रॉप जो हम लेते हैं, अब वी सी दैट उसमें कितने फोर्सेस एक्ट कर रहे हैं, आपके पास एक विस्कस फोर्स एक्ट कर रहा है, फोर्स ड्यू टू ग्रेविटी एक्ट करता है,
डाउनवर्ड और एक इलेक्ट्रिक फोर हम उसको लगाते हैं व्हेन दे बैलेंस, ठीक है, तो हम उसकी टर्मिनल वेलोसिटी कैलकुलेट करके वी कैलकुलेट द चार्ज. ये मिलिकन्स का जो ऑयल ड्रॉप का मेथड है वो कर सकते हैं. मेरा मकसद सिर्फ ये है आपको बताने का, आई थिंक मोबाइल ऑफ है, जो मोबाइल सभी ऑन है जो डिस्टर्ब कर रहे हैं. All the participants are requested to switch off your mic. Complete conceptual clarity or sahi preparation strategy banana. The classes in this course will be taught in participants. वैसे रेडियो होना है किसी का. Material will be provided in English. उसके बाद एक और मैं दिखा सकती हूँ आपको, ये लाइट का भी दिखा देती हूँ, एक ऑप्टिक्स का. इसमें तो बेशक आपके पास एनिमेशन भी है, आप एनिमेशन पहले चेक कर सकते हैं, उसके बाद आप सिमुलेटर पे जा सकते हैं. तो आप, ये है एक्सपेरिमेंट, इसमें भी आपने टेलीस्कोप को फोकस करना है. जब ये फोकस हो जाएगा ना प्रॉपर, आपको ये दिख रहा है ढंग से, यहाँ पे कहीं फोकस हो रहा है, तो ये बटन आपका स्टार्ट चालू हो जाता है. आप स्टार्ट करें, उसके बाद आपके पास ये प्रिज्म टेबल आ जाएगा, आपके पास प्रिज्म आ जाता है, आप यहाँ से इसकी स्लाइड ऑन करें, ऑल प्रोसेस इज रिटन. आप यहाँ से एक स्लाइड, ये आपकी स्लिट आ गई, स्लिट की विड्थ को आप चेंज कर सकते हैं, प्लेस द प्रिज्म, आपने प्रिज्म प्लेस कर दिया, आपने टेलीस्कोप को मूव करना है, आप एंगल ऑफ प्रिज्म के लिए टेलीस्कोप को मूव करें और उसके नोट करें. वर्नियर्स को पढ़ना है, वर्नियर्स के ऊपर जाएं और यहां से आप वर्नियर स्केल को पढ़ लें. जूम होके ये वर्नियर स्केल आपको दिखता है इधर भी, और अगर आप इधर लेके आते हैं इस साइड से तब भी आप इसको पढ़ सकते हैं. ये सॉरी, आप इसको मूव करेंगे और आप ये पढ़ेंगे, इसको मूवमेंट से इसको पढ़ सकते हैं. ये सो ये मेरा सिर्फ आइडिया है, आई एम नॉट टीचिंग कि आपको प्रैक्टिस क्या करनी, प्रैक्टिकल कैसा करना है. मैं प्रैक्टिकल नहीं करवा रही हूँ आपको, मैं सिर्फ आपको एक तरीका बता रही हूँ कि आपने किस लैब में कैसे जाके काम करना है. उसके अलावा कोई और भी एक्सपेरिमेंट आप देख सकते हो. अच्छा, यहाँ पे एक आपका ये जीना डायोड के भी हैं, आप जीनो डायोड को देख सकते हैं और सिमुलेटर पे चले जाओ. आपके ना इसमें सर्किट डायग्राम नोट करें और सर्किट प्रोसीजर में सब दिया है. प्रोसीजर में उन्होंने आपको रेड सर्किट डायग्राम दिया है, ये भी बताया आपको कैसे करना है. ये सर्किट डायग्राम आपके पास दिया हुआ है, इस सर्किट डायग्राम के साथ आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं. सो आप स्टूडेंट्स, तो आप गेम्स तो ऐसे खेलते हैं ना, तो आप यहाँ से इसको लें, यहाँ से कनेक्ट करना, इधर करें, इधर से इधर कनेक्शन दे, ये वायर जब आप करोगे तो ये वायर यहाँ आ जाती है. आई थिंक व्हेन यू विल एक्सप्लोर, व्हेन यू विल एक्सप्लोर यू विल कम टू नो कि हमने इसको कैसे कनेक्ट करना है. ये सॉरी, रेड से रेड ऐसे करके आपने इसको, जब मेरा प्रॉपर हो जाएगा ना कनेक्शन, तो ये अपने आप कनेक्ट हो जाएंगे. सो बेसिकली आपके पास देर आर लॉट्स ऑफ एक्सपेरिमेंट. व्हाट आई मीन टू से इज, अगर आप जाएं तो हमारे पास ये पूरी लिस्ट आ रही है अमृता यूनिवर्सिटी की. इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिज्म, थर्मोडायनेमिक्स, मोशन, ये सारी की सारी हमारे पास लिस्ट है. अब आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इसको किस तरह से यूज करते हैं, ये आपकी उस पे है, क्रिएटिविटी पे डिपेंड करेगा कि आप इसको किस तरह से यूज करते हैं. तो बेसिक प्रिंसिपल वही रहेगा, आपको एक इंटरनेट कनेक्टिविटी चाहिए, आपको अपना लैपटॉप चाहिए, एक गूगल आईडी या कोई आईडी चाहिए सिमुलेशन यूज करने के लिए बस, और एक फ्लैश प्लेयर डाउनलोड करना है आपने, दैट्स इट. सो आई थिंक आई हैव डन माय बेस्ट आपको वर्चुअल लैब की इंट्रोडक्शन देने के लिए. माय लेक्चर वाज ऑन हाउ टू यूज वर्चुअल लैब एट योर होम फॉर स्टूडेंट्स, और अगर आप कॉलेज आते हैं तब भी आप वहां पे यूज कर सकते हो इसको. सो नाउ इफ देर आर एनी क्वेश्चन, आई एम रेडी टू टेक द क्वेश्चन. सो आई थिंक आई शुड स्टॉप प्रेजेंटिंग द स्क्रीन एंड आई शुड कम बैक टू दिस. आई एम एबल टू सी द चैट बॉक्स पे कुछ क्वेश्चन है. क्वेश्चन, कैन वी डू एक्सपेरिमेंट्स ऑफ ऑप्टिक्स? यस, आई हैव शोन यू जीवन कौर, आपको मैंने बताया कि एक्सपेरिमेंट ऑप्टिक्स के भी हो जाते हैं आराम से. प्लीज शेयर ऑल द लिंक्स वेयर वर्चुअल फैसिलिटीज आर अवेलेबल. आपको मैंने बता
आप veilab.co.in पे जाएं तो आपको सबके लैब, साइंस और इंजीनियरिंग सबके लैब्स के मिल जाएगा। आप सिर्फ क्लिक करें, आपको सब मिल जाएगा वहां पे, ठीक है। उसके बाद स्क्रीन प्रेजेंट नहीं हो रही, ये मैंने आपका आंसर शेयर कर दिया। हाँ, व्हाट इज द इफेक्टिवनेस ऑफ द रिजल्ट ऑफ द एक्सपेरिमेंट एंड एरर एनालिसिस। सी, यस, ये जो एक क्वेश्चन है आपका एरर एनालिसिस का बेटा, ये क्या है हरसिमरन जी, कि ये सिमुलेशंस है। बिल्ला से बड़ा प्यार कर देने, अरे एक बार शेयर कमांगा। प्लीज टर्न ऑफ योर माइक्स एवरीवन। ये प्रॉब्लम शुरू कीता है किसानों ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ, ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਕਿਸਾਨ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਵਧੀਆ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਦਿਲੋਂ ਤੇ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਨਾਲ ਸਮਝਾਇਓ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਅੱਛਾ, ਇਹ ਅੱਛਾ ਕਿੰਨੇ ਸਹੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਹਰਸਿਮਰਨ ਕੌਰ ਜੀ, ਮੈਂ ਬਤਾਉ ਸਿਮੂਲੇਸ਼ਨਸ ਹੈ ਇਹ, तो वो क्या है कि सिमुलेशन में तो ये आपको पता है उनकी फिक्स वैल्यूज उन्होंने दे रखी होंगी, वो सेट करा होगा कहीं पे, तो यू विल गेट अ परफेक्ट वैल्यू इसमें चार्ज की, इलेक्ट्रॉन के चार्ज की, या फिर एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, बिकॉज दीज आर सिमुलेशन। ये थोड़ा सा ड्रॉबैक रहेगा आपके साथ में। हाँ, एरर एनालिसिस ये है कि हर बार हम सिमुलेशन से सेम वैल्यू चार्ज नहीं आती है। अब चेक कर लेना, मैंने ये एक्सपेरिमेंट करके देखा है, तो हम अपना एरर एनालिसिस निकाल सकते हैं, कर सकते हैं इसके ऊपर। बट क्वेश्चन है मैंने देखे, कुछ और है चैट बॉक्स में, मुझे और कोई क्वेश्चन नहीं देख रहे हैं आप लोग। अगर मैम, एज यू हैव टॉक्ड अबाउट द कॉस्टली जीएम काउंटर, हाँ, यस, सो जीएम काउंटर का सर आप एक चेक करें। मैंने जीएम काउंटर को अपनी लैब के लिए फिजिकल साइंसेज में अमृता यूनिवर्सिटी में नहीं देखा है, बट आई थिंक आई एम श्योर कि ये हो सकता है कि किसी और कॉलेज ने इसको डेवलप किया हो, तो आप vlab.co.in में जाके इसको सर्च कर सकते हैं जीएम काउंटर को, किसी इंजीनियरिंग कॉलेज में शायद इसको कर रखा हो, पर अमृता वर्चुअल यूनिवर्सिटी में मुझे ये नहीं देखा। और आई थिंक ये वर्चुअल, ये सिमुलेशन में नहीं होगा, ये शायद आपको रिमोट ट्रिगर्ड जो उनमें मिल जाएगा, ये जीएम काउंटर का रिमोट ट्रिगर लैब में डेफिनेटली है। सर, जैसे कि आपका ये जो ये मैंने MHRD के प्रोजेक्ट की बात की है, इसमें इन्होंने क्या किया हुआ है कि जो ये सिमुलेशन पे दिखाते हैं ना, वो तो सिमुलेशन है, जो रिमोट ट्रिगर लैब है उनके आगे उन्होंने लिखा होता है कि रिमोट ट्रिगर, आप एक बार जाके चेक करेंगे ना, तो उसमें रिमोट ट्रिगर लिखा होगा उन्होंने, यही जो MHRD के वर्चुअल लैब वाली वेबसाइट है जो, हाँ हाँ, इसी में उन्होंने रिमोट ट्रिगर लिखा होता है, उस लैब जो रिमोट ट्रिगर एक्सपेरिमेंट होते हैं। मैडम, इसके लिए भी क्या स्टूडेंट्स को लॉग इन करना पड़ेगा उसकी? हाँ जी सर, थोड़ा सा आप मेरे को कम ऑडिबल है। हाँ जी सर, गुरप्रीत सर आप कुछ बोल रहे हैं? हाँ जी, इसके लिए भी स्टूडेंट्स को लॉगिन करना पड़ेगा आईडी वगैरह से? हाँ सर, एक्चुअली में मैंने पहले भी बोला कि कई यूनिवर्सिटीज जो है ना, वो आईडी को बोलती हैं कि कंपलसरी है, कई बिना आईडी के भी कर सकते हैं, तो आपको देखना पड़ेगा कि अगर जीएम काउंटर जो यूनिवर्सिटी प्रोवाइड कर रही है वो आईडी मांग रही है या नहीं, अगर नहीं मांग रही तो आप ऐसे भी कर सकते। मैंने जीएम काउंटर सर, और कोई क्वेश्चन है आपके किसी के? There is another question from Neha. She is asking about whether the results we get on the virtual lab are the same every time or do they change? नहीं, पता क्या, अगर आप values change कर रहे हो, for example, आप same हर बार same नहीं होंगे वो, आप एक बार करके check करके देखिए, वो different आएंगे आपकी values. See, हर बार same कहाँ आएंगे, जब आप parameters अपने same रखते हैं तब तो same आएंगे। सपोज यू वेरी द पैरामीटर्स, आप लेंथ चेंज कर रहे हैं या कुछ हाइट चेंज कर रहे हैं, तो डिफरेंट आएंगी वो वैल्यूज, पर अगर सेम कर रहे हैं ना, जैसे सेम पैरामीटर्स हैं तो सेम आएंगे, क्योंकि ये सिमुलेशन है, इसमें एरर का होना, एरर होना वो नहीं है जरूरी, ये ड्रॉबैक जरूर है कि जो हमारी रैंडम एरर या फिजिकल एरर होती है वो नहीं होती। Yes, I think so. This is what she actually meant. Yes, there will be no errors. Ah,
we should expect a perfect result over here. एक वरी है कि जब हम फिजिकल लैब में एक्सपेरिमेंट करते हैं तो हेलो एम आई ऑडिबल? हाँ जी सर, हाँ जी, हाँ जी सर, हेलो हेलो, जब एम आई ऑडिबल? हाँ जी सर, जब हम फिजिकल लैब में कोई भी एक्सपेरिमेंट करते हैं तो उसका एक एरर होता है हर एक एक्सपेरिमेंट का, इतना बच्चों को पढ़ाने के लिए पता लगता है कि ये अगर हम हमारे पास जो एनवायरनमेंट है जो प्रॉपर नहीं है, ये कंडीशन हमने फुलफिल नहीं की, इसीलिए इतना एरर आ रहा है। तो इस वर्चुअल लैब में फिर हम ऐसे बच्चों को अगर जाना, ये तो परफेक्ट हो गया ना एक्सपेरिमेंट, इसमें परफेक्ट है सब कुछ। हाँ बिल्कुल सर, ये मैं कह रही हूँ कि क्योंकि ये सिमुलेशन है तो ये पार्ट तो इसमें रहेगा, ये पार्ट तो इसमें रहेगा। पर सर एक चीज और है, मैंने इसको किस तरह से देखा कि जैसे बच्चे कर रहे, जब आप एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करते हो ना, जैसे मिलिकन ऑयल ड्रॉप एक्सपेरिमेंट भी किया, तो एवरी टाइम उनकी क्योंकि हम जब मैं बता रही थी वो स्केल से हम रीडिंग नोट करते हैं ना डिस्टेंस ओवर टाइम, तो वो थोड़ी थोड़ी चेंज हो जाती है, एरर आता है, तो उसमें से आप हम एरर एनालिसिस कर सकते हैं। तो जब हमारी रीडिंग नोट करने वाली जहां से बात आती है उसमें हम कर सकते हैं, पर जब हम फ्लाईव्हील की बात कर रही थी मैं, तो उसमें काउंटर ही आपकी रीडिंग सारी ले लेता है, जो स्टॉप वॉच है वो टाइम नोट कर लेती है, तो उसमें जो मूवमेंट ऑफ इनर्शिया आ रहा था उसमें एरर एनालिसिस हमारा नहीं आ रहा था क्योंकि उसमें वैल्यू सेम आ रही थी। तो ये ड्रॉबैक इसमें रहेगा इस बोर्ड में वर्चुअल लैब में। नो डाउट इसमें वर्चुअल लैब से हम फिजिकल लैब के जो एक्सपेरिमेंट्स हैं उनको सप्लीमेंट्स कर सकते हैं, उनके रिजल्ट्स को अंडरस्टैंडिंग को सप्लीमेंट्स करने का बहुत बढ़िया तरीका है। थैंक यू वेरी मच मैडम। नाउ आई रिक्वेस्ट प्रोफेसर हरप्रीत इफ देयर इज एनी क्वेरी फ्रॉम स्टूडेंट्स। आई थिंक वी आर डन विद द क्वेरीज। गुड आफ्टरनून एवरीवन, इट इज माय प्रिविलेज टू हैव बीन आस्क्ड टू प्रपोज अ वर्ड ऑफ थैंक्स ऑन दिस ओकेजन। I, on the behalf of DAV College Managing Committee and Department of Physics, extend a hearty word of thanks to our most valued invited guest, Dr. Sapna Sharma. Ma'am, I must mention a deep sense of appreciation for your efforts in explaining the use of virtual labs in various aspects of teaching and learning. Ma'am, use of ICT in education has become utmost important during this time of pandemic. I also wish to express my gratitude for encouraging our students and faculty to use virtual labs as a good substitute to traditional labs, as they are much more convenient in these times. It was interesting to know that how students can become self-reliant as far as grasping important concepts is concerned. I hope our students have extremely benefited from your valuable experiences. Thank you, ma'am, for motivating our students. We hope to see you sometime again. And this interaction was really informative. Thank you so much, ma'am. Okay, thank you. Thank you very much. I'm really thankful to the management of DAV College Bathinda for giving me this opportunity to interact with the students of DAV College. I hope you are benefited by this small talk and small demonstration. So I wish you all the best, and if you have any query, you can ask your sir. He has got my phone and email. I would be happy to solve your queries actually. No, I'm not an expert actually. I've also learned it by doing only. And I will say I'm not an expert, but I will try my best. Yes, sir. Thank you very much, ma'am. Thank you. Participants are welcome to switch on their videos, ma'am. Thank you. Thank you. Okay, thank you. Sir, can I leave now? Yes, you can. Sir, can I leave? Thank you.